आज हमारे पास आई है मन्नी प्रधान जी की गाड़ी वॉश होने के लिए। तो हम इसमें सबसे पहले मैट निकालते हैं इसकी, फिर मैट वॉश करते हैं, उसके बाद वैक्यूम क्लीनर लगाएंगे, उसके बाद एयर पॉलिश लगाएंगे। इसके बाद हम इसमें बहुत अच्छी तरीके से तौलिया लगाएंगे ताकि कहीं धूल मिट्टी ना रहे। अब हम इसके बाद करेंगे इसका इंजन वॉश, जो कि बहुत धूल में गंदा हो रहा था। और अब इसके बाद हम इसको गाड़ी को ऊपर लगा के फोम वॉश करेंगे, जो कि हमारे पास जो लड़के हैं वे बहुत अच्छी तरीक़ा से ऊपर नीचे से चढ़ के वॉश करते हैं। ये देखो कितनी अच्छी तरीक़ा से वॉश हो रही है। अब हम आपको फाइनल दिखाते हैं।